नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली। आप देख रहे हैं सेफ न्यूज़ लाइव। आइए देखते हैं आज की खास खबर। इस समय हम मौजूद है वसई विरार महानगर पालिका अंतर्गत शीरगांव गांव। एक छोटा सा गांव है, लेकिन यह गांव के जो लोग हैं उनकी समस्याएं काफ़ी बड़ी है। गांव छोटा है लेकिन समस्याएं बड़ी है। समस्याएं जो कोई सरकारी प्रकल्प आते हैं उसमें किस प्रकार से छोटे लोगों का शोषण होता है, ऐसा कुछ यहाँ दिखाई पड़ रहा है। और उसी चीज़ को लेकर आज गांव एक साथ लामबंद हुआ है और उन्होंने एक मोर्चा उठाया हुआ है। अपनी कुछ मांगे हैं, उन मांगों को लेकर प्रशासन तक आवाज़ पहुंचाने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उन्होंने आवाज़ उठाई है। और ये मांग उनकी है कि जब तक उनकी मांगों पर प्रशासन जो ध्यान नहीं देता है तब तक वो पीछे हटने वाले नहीं हैं। आगे हमने यहाँ कुछ लोगों से बातचीत की, अब सुनेंगे क्या है उनका कहना और क्या है उनके अपने विचार। वसई से यूसुफ। सर क्या कहेंगे, आज के क्या मुद्दे हैं और इतने लोग जो यहाँ पे एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में लेके बैठे हैं, इसमें मुख्य मांगनी क्या है, मुख्य परेशानी क्या है? मेन परेशानी यहाँ जो तीन चार प्रोजेक्ट जो शासन के आ रहे हैं उसमें जो शेतकरी की लैंड जा रही है उसको शेतकरी को लास्ट के शेतकरी तक उसको जो पैसा मिलना चाहिए वो 100% मिलना चाहिए। वो जो मिला नहीं है और इन्होंने काम चालू किया है। ऐसा कौन सा लॉ है मुझे बताओ कि शेतकरी का जो ज़मीन है उसको पैसा नहीं मिला और ये दादागिरी करके काम करेंगे, ये नहीं हुआ। मामला प्रलंबित होने के बाद भी काम चालू है, तो इस पर आपने काम रुकाया है। हमने कंप्लेंट डाली है इसके बारे में। अब एक्विजिशन हुआ नहीं है और काम चालू किया। संपादन नहीं हुआ। इस पर आपकी आगे की रणनीति क्या रहेगी? अग्रणी सेना इसमें क्या भूमिका निभाएगी? और अग्रणी सेना ने क्लियर कट बोल दिया है डेवलपमेंट होनी चाहिए, शेतकरी का न्याय नहीं दिया तो हम रस्ते पे उतर के काम बंद करेंगे। लॉ एंड ऑर्डर हाथ में लेनी पड़ेगी, क्या करेंगे? राज्य सरकार और केंद्र सरकार से आपसे क्या मांग रही है इस मुद्दे पर? राज्य सरकार और केंद्र सरकार को मैं हाथ जोड़ के बोल रहा हूँ कि मेरे भूमिपुत्र को किधर तो भी नहीं आएगा। अच्छा, जगह के मूल्य को लेकर क्या विवाद है? देखो, हाईवे पे लग के 1,80,000 रुपये का रेट दे रहे हैं, जूली आइलैंड में 22 लाख रुपए का रेट। मतलब आपका ये सीधा सीधा मानना है कि ये किसानों के साथ में शोषण हो रहा है? 100% किसानों का शोषण हो रहा है इसमें। उसके लिए तो अग्रणी सेना उतरी रस्ते पे। पूरे पंचक्रोशी के लिए लोगों ने आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है, सब गाँव वालों ने मिल के। क्यों? और हमको बुलाया कि आप बोलो इसके बारे में। लोग डरते क्योंकि पुलिस ला के जबरदस्ती करते और चुप करते, वो हम करने नहीं देंगे। जैसा कि आपने अभी एक उदाहरण दिया था, क्या किसानों की ज़मीन पे अगर औद्योगिक काम हो रहा है तो उनको वो क्या है, वो पॉइंट देखो, ये ज़मीन एग्रीकल्चर है, ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन में ज़मीन आ रही है। एग्रीकल्चर ज़मीन लेके कमर्शियल के लिए यूज़ कर रही है गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट शेतकरी को फंसा रही है, मेरा कहना है। एग्रीकल्चर ज़मीन आप कमर्शियल काम के लिए यूज़ कर रही है तो उसको कमर्शियल का रेट दो, और स्पेशल इकोनॉमिक जोन में रेट क्या है वो देखो आप। अच्छा, इस कॉरिडोर को प्लांट के अलावा और क्या क्या दूसरी समस्या है जिनको लेकर आप आज यहाँ सर कॉरिडोर की वजह से जो गाड़ियाँ चलती है तो वहाँ से वैतरना से आप आओ, कनेर फाड़े से वैतरना स्टेशन का रास्ता देखिए तो रोड नहीं है, खड्डे हैं। इधर वही परिस्थिति है। सुबह में जब शेतकरी का लड़का एजुकेशन के लिए चंदन सार आता है तो वहाँ से सफ़ेद शर्ट उसका घर जाते समय काला हो जाता है। इतनी दुर्व्यवस्था इधर की। इधर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इधर पानी नहीं है, इधर गटर नहीं है, इधर रोड नहीं है। महानगर पालिका के एरिया में महानगर पालिका करे या डीएफसीसी करे, रेलवे करे या कलेक्टर करे, हमें नहीं मालूम। हमारे शेतकरी को समझता नहीं है। डेवलपमेंट होते समय ये पूरे आजू बाजू के रोड बराबर होने चाहिए तो हम काम चालू करने देंगे। आप बार बार कह रहे हैं कि डेवलपमेंट को लेकर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है? नहीं है हमारा। तो फिर ये क्यों? मतलब वो शेतकरी को मारने का क्या? जो शेतकरी भूखा है उसको और भूखा करने का। जिसकी जमीन जा रही है पूरा उसका हमारे मराठी में पोटातली भाकर काढून देतो, त्याला पोटाचा तुकडा देतो, चलेगा क्या? हाँ, पालघर के जो नए कलेक्टर इस विषय को मुंह का निवाला जो आप बोलते, मुंह का निवाला दे रहे हैं और वो उसके ऊपर आप हमारे अन्याय करोगे। पालघर के जो नए कलेक्टर भी आए वो इस विषय को लेकर आपके वहाँ से कुछ चर्चा हुई उनसे? मेरी 1 घंटे चर्चा हुई थी, डिस्कशन हुआ था। मैंने पूरा ऑन पेपर उनको बताया, कलेक्टर को दिया है, माननीय मुख्यमंत्री को दिया है, सबको दिया है। मेरा निवेदन सबके पास चला गया। एक एडिशनल निवेदन आज जाएगा और कहाँ हमको न्याय देंगे। एडिशनल एसपी पवार साहब से मेरी बात होगी, जो इनके पुनर्वसन के इंचार्ज है, उनसे भी बात हुई है। उन्होंने
वो एक पॉजिटिव नेचर का आदमी लगा। पहला मुझे ऐसा लगा कि अच्छी तरह से काम करे, तो इधर आके उन्होंने लोगों का सेटलमेंट करे। हम उनके साथ है, काम होना चाहिए, मगर ये सब जो किसानों पे को न्याय मिलना चाहिए, इतना ही बोल रहा हूं। कॉन्ट्रैक्टर की और प्रशासन की कहीं सांठ-गांठ है आपको? 100% कॉन्ट्रैक्टर पुलिस वालों को पैसा देता है, मेरा डायरेक्ट एलिगेशन है, और इधर के गरीब जो मेरे फार्मर है उनको प्रेशर करना चाहता है। जब मैं हाथ जोड़ के उनके पास गया था, उन्होंने हाथ जोड़ के आना चाहिए था, वो आए नहीं, और डायरेक्ट मेरे नाम से एनसी की है। एक आखिरी सवाल कि इस विषय में अंत तक की क्या प्रक्रिया रहेगी? अंत तक जो वो महिला बैठी है ना, वो डिसाइड करेगी। उनके काम जो उनकी मांगे वो पूरी होगी तो इधर काम चालू होगा, नहीं तो काम नहीं चलेगा। बराबर कि नहीं? बस सिंपल है। थैंक यू। रमेश भोईरे, गजानन भोईरे। हाँ, आप ये शीरगांव के मूल निवासी हैं। हाँ, बराबर। आपको यहाँ किस प्रोजेक्ट से क्या तकलीफ है? सर, ये DFCC का जो प्रोग्राम चल रहा है, आज हम उन जिस जगह में है, वो जगह के एक दो इसमें मेरा ज़मीन है, हम लोगों ने भरनी करने नहीं दिया उधर। इन लोगों को हम लोग जा रहे, हम लोग डाहणू जा रहे, वसई जा रहे, ये विटी तक गए हैं। उधर से हम लोगों ने सब लेके आया, जो भी है खेती के बारे में जो है लेके आए। तो ये लोग बोलते तुम उधर जाओ, कोई बोलता है उधर जाओ, तुम्हारा पैसा उधर मिलेगा। रेलवे वाले बोलते तुम्हारा पैसा मिलना चाहिए। तो हम लोग जाए, किसके पास जाए? ये भरनी कब शुरू हुआ और भरनी शुरू होने के पहले आपको किस तरह से इसके बारे में बताया गया, आपको कैसे जानकारी हुई? भरनी तो अभी 2-3 साल पहले ही चालू किया है, और हमको बोला गया कि आपका पैसा पूरा मिलेगा, आप जाओ उधर रेलवे वाले के अधिकारी के पास जाओ, इधर पैसा मिलता है, उधर जाओ, आपको पैसा मिलेगा पूरा। लेकिन उधर से कोई रिस्पांस ही नहीं आ रहा है। पहली बात तो उन्होंने हमारा जो मतलब पैसा कितना, आपको कितना ज़मीन जा रहा है, मतलब मेरा 22 गुंठा ज़मीन जा रहा है, तो उसका पैसा कितना बनता है वही मालूम नहीं हमको। उन्होंने उसमें नाम डाला ही नहीं है। मतलब आपका कहने का मतलब कि जो आपके पास TILR का रिपोर्ट है, हाँ, उसके अलायदा कुछ आपके साथ हो रहा है, ऐसा ही कुछ हो रहा है? हाँ, बराबर सर। मतलब जो ज़मीन आप अपने हक की बता रही, उसको कहीं आपका हक का है ही नहीं, ऐसा बताया जा रहा है? हाँ सर, वही बोल रहे हैं, तुम्हारा यही नहीं सरकार का है। मैं बोलता हूँ सरकार का है तो हमारा कुल में नाम कैसा है? और वो बोलता है कुल में नाम है आपकी जो टिपिक है, जो लिखता है 7/12 जो लिखता है गवर्नमेंट का आदमी, उसने गलती से एक 60-70 साल रख दिया है। आप ऐसा उनका बोलना है। आप मूल गांव के निवासी हैं, गांव के तो ये बताइए कि कुल कितने लोग इस तरह से इफेक्टेड है? कुल मिला के 3-7/12 है इसमें सर, 3-7/12। कितने किसानों की ऐसी ज़मीनें हैं जो इस 3, वही बोल रहा हूँ सर, कुल मिला के 60-70 जो नाम है 7/12 पे, और 3 जन का ऐसा ये जो है ज़मीन है। मतलब 3 कुटुंब हैं, उनके 60 कुटुंब है, उनका 60 जन का नाम है सर। हाँ, 3 कुटुंब में उनके फिर जो डिवाइड जो भी हुए और लोगों का भी है जगह, मतलब शासन में। आज आपने जो ये एक मोर्चा उठाया, इस मोर्चे की क्या पृष्ठभूमि और ये कहाँ तक जाएगा? तो मैं बोलता हूँ ये मुख्यमंत्री तक जाना चाहिए सर। इनका जो DFCC का है, जो भी है, मतलब प्राण साहब है, जो भी है, प्राण साहब तो बदलते रहते हैं सर। इसके आगे आपकी क्या इस क्षेत्र में आप कहाँ तक जाएंगे इसको लेके? यहीं पे रुक जाएगा क्या? आप आंदोलन तीव्र करेंगे? तक जाएंगे सर, हम लोग आगे जाएंगे। काम करने पैसा काम करने देंगे ही नहीं सर। जब तक हमको पैसा नहीं मिलेगा तो हम जाएंगे नहीं। जो बोलो पैसा कितना देना है वो तो बोलो। वो तो बोलो। जमीन लिया है, 22 गुंठा लिया है जमीन, वो तुमने बराबर लिखा है 22 गुंठा जाता है तुम्हारा, लेकिन उसका पैसा कितना बनता है वो नहीं बता रहा है। बोले वो क्यों नहीं बता रहा है? ऐसा भी आप लोग में से भी किसी ने बोला है कि आपके ऊपर जोर जबरदस्ती करके पुलिस का दबाव भी बनाया गया। इधर ही हुआ है। वो सीधा उनका जो कॉन्ट्रैक्टर का सेक्रेटरी है ना, वो बोलता है जा करने का वो करो, पुलिस बुलाएंगे हम लोग। एक बार मैंने 7 बार उसको दिखाया ना मेरा, वो बोलता है तुम हाथ से लिख के लाया है, बोलते हैं ये तेरा बोलते सर्वे नंबर और हिस्सा नंबर तू हाथ से लिख के आया है। तो हम कैसे हाथ से लिख सकते हैं? हमारा किसने हक दिया हमको लिखने का? तो आपने ये मांगने नहीं की कि जब हमने हाथ से लिखा है तो आप इसका भू संपादन में वहाँ पे TILR करा दीजिए। उसको लाके दिखा, ये भाई ये देखो हमारे नाम से लाया, तो ये किसका सही नहीं? ये मेरा तरेली का सही है। मेरा मामा हमारा कौन है? मेरा सगे वाला है, तो हम लोग उधर साइन करेंगे। ऐसा अब आपकी पहली और आखिरी मांग क्या है? पैसा हमारा जो बनता है वो मिलना मांगता है। काम तुम्हारा चालू करो, हमारा पैसा दे दो, काम चालू करो। ये जो जमीन है, ये जो जमीन है, ये बहुत साल से हम करते आए, हमारे दादा परदादा सब करते आ रहे हैं। वो हम लोग पहले उसमें भोग वाटप नहीं रहे,
पढ़े लिखे नहीं है हम लोग, हमारे जो हमारे भी पास है पेपर पढ़े है, लिखे नहीं, पेपर पेपर है, जो भी है दिखा पेपर सकता है, है। सब दिखा जब है, रेलवे तो का- भी वो अधिकारी बोलते हैं उधर जाओ, कोई बोलता है इधर जाओ, उधर नहीं मिलेगा, इधर नहीं मिलेगा, उधर नहीं मिलेगा। अरे किधर नहीं मिलेगा हमको? गांव में विकास के और क्या मुद्दे हैं जिनको लेकर आप समझते हैं कि आप अभी तक ठगे गए हैं? सर ये जो ब्रिज है, आज रेलवे का 2 साल से काम चालू है। लोगों को इधर बारिश के टाइम पे इतना पानी भरता है सर, इधर जाने में तैर के जाना पड़ता है। सिर्फ जो बड़े आदमी तैर के जाएंगे, लेकिन छोटे बच्चे स्कूल में कैसे जाएंगे? आज उनका काम चालू है, भरने चालू है, डंपर जा रहा है, वो सब ब्रिज का क्रैक गया है सर, आप देख सकते हो। ब्रिज टूटने के आया है, तो भी इनको दादागिरी चालू है, ये लोग ट्रक उस पे ही ला रहे हैं। तो अब आगे का अभी पब्लिक कैसे वो लोग जाएगा? ने जमीन को जाली मार दिया है। हाँ। हमको अगर खेती में जाना होगा तो कैसे जाएंगे हम लोग? पहले हम यही बांध यही बांध से जाते थे हम लोग, ना। तो उन लोगों ने अभी जाली मार दिया। हम लोग अभी ये जगह लेने के बाद वो लोग बोलेंगे कि हमारा जगह है, इसमें आओ मत। अरे तुम्हारा जगह है नहीं, इसके पहले हमारा जगह है ना। मैडम, आज आप लोग यहाँ जमा क्यों हुए, क्या मुद्दे हैं और क्या आपके गांव की समस्या है, बताइए। देखिए, मैं इतना बोलना चाहती हूँ कि ये जो गांव है, ये गांव डेवलपमेंट से पीछे नहीं है कि वो कुछ ऐसे नहीं बोले कि यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देखिए घरपट्टी देखा जाए तो जो इन लोग जो चार्ज कर रहे हैं घरपट्टी के लिए, उसमें ना रास्ता है, ना लाइट है, ना पानी है, यहाँ पे गटर भी नहीं है ना, यहाँ पे जैसे दवाइयाँ, यहाँ पे जो औषध फवारणी मराठीमध्ये बोललं जातं, ये भी नहीं है। प्लस देखा जाए तो यहाँ पे पानी भी ये नहीं है। गांव महानगरपालिका की हद में है या महानगर पालिका की हद में है। और ऐसा देखा जाए तो फिर देखा जाए तो ग्राम पंचायत बहुत अच्छी है। अगर देखा जाए तो अगर देखा जाए कि यहाँ पे अगर डेवलपमेंट हो रहा है और इन लोग आपको कोऑर्डिनेट कर रहे हैं कि कोऑपरेट कर रहे हैं कि कुछ प्रॉब्लम नहीं, लेकिन उनको जो मुबदला मिलना चाहिए, शेतकरी को जो मुबदला मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। वो ये मिलना जो आप ही बात चाहिए। कर रहे हैं कॉरिडोर की, रेलवे कॉरिडोर की, तो इस पे क्या आपको क्यों लगता है कि जो किसान है उनको अपना पूरा मुआवजा नहीं मिल रहा है, ऐसा क्यों लगता है आपको? देखिए, अगर आप देखा जाए तो जो कैलाश पाटिल जी है, जिससे बताया उन्होंने कि प्रांत से बात करने के बाद उन्होंने बोला कि अगर शेतकरी आपको पूरी अपनी ज़मीन दे रहे तो उसमें एटलीस्ट 50% उनको मिलना चाहिए, वो बदला मिलना चाहिए। वो भी अगर नहीं मिल रहा है तो शेतकरी करेगा तो क्या करेगा? वो क्या बोल रहे हैं कि हम लोग हमारी जान दे देंगे। अगर जान पे आ रहा है तो फिर सरकार क्या कर रही है, क्या देख रही है? आज जिस तरह से आप एकत्र हुए हैं, क्या ये आपकी एकता बनी रहेगी? बनी रहेगी, बिल्कुल बनी रहेगी। और आखिरी से ना लास्ट तक जो शेतकरी लोग हैं उनको सपोर्ट करेंगे। हमारे चैनल सेफ न्यूज़ लाइव पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर्क करें।